ये है आसमान से आने वाली मौत जो हवा में उड़ती चिड़िया की गर्दन उड़ा देती है। दरअसल यह है पेरेग्रिन फॉल्कन, दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला बर्ड जो शिकार करने के लिए स्टूप टेक्निक का इस्तेमाल करता है, जिसमें पहले ये आसमान की ऊंचाइयों में जाता है और फिर वहां से शिकार की तरफ डाइव लगाता है। और डाइविंग के दौरान उसकी स्पीड होती है 390 किलोमीटर पर आवर। इसी स्पीड से शिकार पर हमला करता है, उसे अपना लंच बना लेता है और रॉकेट की तरह हमला करने की टेक्निक इतनी खतरनाक है कि आप इसे अंदाजा लगा सकते हो कि जब ये हमला होता है तो शिकार को बस पता चलता है, उसे पूरे हमले का पता नहीं चलता कि किस दिशा से हो रहा है।